ये प्लांट रेल लिली है। ये बारिश के महीने में इसमें फ्लावरिंग होती है और कोई खुशबू नहीं होती और ये हर महीने 12 महीना ये हरा भरा रहता है। ये आप देख रहे हैं इसमें पर्सलेन पर्पल फ्लो का भी प्लांट लगा हुआ है, लेकिन ये बहुत ही अच्छा है। ये हर महीने जो है ये 12 के 12 महीने हरा भरा रहता है और इसमें फ्लावर भी बहुत से रंगों में आते हैं। ये देखिए हमारे पास ये कलर है वाइट, बहुत ही अच्छा प्लांट है। इसे भी आप अपने गार्डन में शामिल करें और बहुत ही सुंदर प्लांट है।